Hello everyone and welcome to this video. In this video, I'll brief you about all course topics that we are going to cover in the 3 months of training program on financial modeling and valuation. My name is Manoj Kumar and I'm the co-founder of Investment Banking Institute. And let me now brief you about the course topic that we are going to cover in financial modeling and valuation program. So on your screen, you can see these are the topics that we want to cover. I'll give you details on each of these topics going forward, and this video is going to be for around 40 to 45 minutes, right? So when you want to prepare a financial model, you first need to understand Excel. You need to be very comfortable in Excel, right? Because if you are not comfortable with Excel, you won't be able to prepare your dynamic financial model. So we will first train you on basic and advanced Excel, right? Then we'll understand financial statements. Financial statements including income statement, balance sheet, cash flow statement, statement of change in equity, right? Because these are the prerequisites of the course on financial modeling valuation. If you don't know Excel, you won't be able to prepare your dynamic model. And if you don't know the financial statements, but all items are there in income statement, balance sheet and cash flow statement, you won't be able to understand anything related to financial modeling, because in a financial model, we have to forecast the financial statements, right? So when you don't understand even the financial statement, how statements are linked together, then how you will be able to forecast those items, right? And then we'll also understand ratio analysis, vertical analysis, horizontal analysis, liquidity ratio, activity ratio, solvency ratio, profitability ratio, valuation ratio, DuPont analysis. So many things are there. So before we start preparing the financial model, you have to be very comfortable with these three topics. Once you are done with these three topics, we will start and prepare the financial model, right? We will talk about what all financial models we are going to prepare in the 3 months of training program. We will understand how to do the valuation using different techniques. What is merger and acquisition? There are different types of project finance models that we create in class. What is leverage buyout, company profile, pitch book, and then finally resume preparation, interview preparation, and placement assistance. So let me now talk about each of these modules one by one. So when you prepare a financial model, you first want to understand the advanced use of Excel. So in our course, we will be starting from basic Excel, and going forward we will cover the advanced Excel tools also, and we will also understand how you can use pivot table to create a dashboard. When you have large data set, you want to make it representable, you want to make some analysis based on the large data. So based on the random data, you cannot analyze anything, so you want to create a dashboard. A dashboard is one page report in the form of charts, tables, which are dynamic, right? So we will understand how you can use pivot table for that. So by the end of the session on Excel, you will understand important tools like VLOOKUP, HLOOKUP, index, offset, indirect, solver, scenario analysis, sensitivity analysis, sheet protection, okay, and many more things like sorting, filter, and other things. After this, we will understand financial statement. What are financial statements like income, balance sheet and cash flow statement, change in equity? What all different items are there under the four statements, right? And what do we actually mean by those items in the income, balance sheet and cash flow statement, right? You just need to remember the format of the financial statement. Along with that, you also need to understand what exactly those items are. For example, what do we mean by minority interest? What do we mean by deferred tax? What is cost of goods sold? What is basic and diluted EPS? How they are calculated? What are different situations that we have to deal with within basic and diluted EPS? What items are there in equity section, under current liability, under current assets? What do actually flow within property, plant and equipment? What are intangible assets? What type of intangible assets are there? How they are amortized? What is goodwill? What is impairment? And so many things we have to understand before we get into the financial modeling class. So these are the prerequisites. You have to be very comfortable with Excel, and you need to be very clear about financial statement. And also we need to be clear about ratio analysis.
There are ratios like liquidity ratio, solvency ratio, profitability, activity, valuation ratios, and DuPont analysis, vertical horizontal analysis. So many things are there. So we have to be clear with these three topics, and these are the prerequisites. So these are the prerequisites of the financial modeling course. If you know these things, it's good. If you don't know anything in these three topics, it's okay, because we are going to cover all of these three topics in detail, right? Once you are done with these three, then we move on to three statement model. Okay, see, financial models are of different types, like three statement model, DCA valuation model, LBO model, merger acquisition model, project financing model. These all are different financial models. So the first model that you want to be very comfortable with is the three statement modeling, right? So when we talk about three statement model, means we have to forecast income, balance sheet and cash flow statement in Excel. So here we have multiple examples, like we have Netflix financial model. These are the real companies, and we don't take data on some random data and prepare the model on that. No, we will take the annual report and quarter file available on the day of the class, and we will download it from the company website. We don't use NSC, BSE website or Screener or Yahoo Finance or Money Control. No, we go to the website of the company and download the actual annual report and quarter file which they have uploaded on before the day of the class. Is that clear? Because this, it is not a good idea to start preparing your financial model by taking the data from Screener or NSC or Money Control, because there are a lot of loopholes, there are a lot of issues if you take the data from there directly. Specifically, when you take the data from those websites, you don't actually get to know what items have been presented by the company, what exactly is flowing within those items. Okay, what are the different segments of the company? You don't have management discussion analysis on those websites. So you ultimately need the annual report and quarter file, and because you have to read the entire annual report page by page. Okay, so we have Netflix financial model, we have APA model, we have Apple model, Tata Motors model, Kellogg's model, McDonald model, and we have this very basic case study which we don't teach in our course. But if someone is doing this course online through recorded videos, I'll suggest that you start with this model. And if you are not comfortable with Excel, with financial statement, you have no idea about financial modeling, then this is the model to go with. This is a generic model. This is not the data of a company. And this we don't even cover in class. But if you are doing it through recorded videos, then you should start with this. Now, how do we cover so many models within this 3 months of training program? I actually do it this way. Out of these six models, I'll be covering only one model in class. Once we cover one model in class, there are, let's say, 80% things you get to know about all the models within one model. 20% things which you don't know, I'll be covering in a separate session. Okay, for example, if we prepare Netflix model in class, right? In Netflix, we have to forecast subscribers and subscription fees, content asset, content liability. Rest all items are common other models. So in this case, we are learning something different. In case of APA model, it's an oil and gas company. We are learning how to forecast oil, natural gas liquid, exploration items. Okay. In Apple, we are doing something else. In Tata Motors, we are forecasting vehicles the company will be selling, the vehicle price at which the company will be selling those units, production of vehicles. So all these models are actually different from each other, but 80% items are common. 20% items which are different, I'll be explaining them separately. So with this, you will be able to cover all six models. I recommend during the training program of 3 months, you should complete at least three companies. Okay, because I am going to cover one model in class, and I suggest that you do two more companies from these topics. I'll be giving you the recorded videos of all these topics on day two. When you join the course, on the second class, you will be getting access to all these companies' recorded videos. So if we cover Netflix in class, these videos will be given to you. You can do those videos. You can go through those videos and do the course yourself. And if you have any problem, then you can anytime connect with the institute, and I'll be there to help you. Okay, so once we do the Netflix,
I'll brief you about these models in the class again. However, videos will also be given to you, right? I think I have made my point clear. And I do it this way also, like in January batch, I'll be covering Netflix, for example. Then in Feb batch, I'll be covering APA model. Then in March batch, I'll be covering Apple model. This is an example I'm telling you. So if you are doing Netflix, you are always welcome to join the February batch and do the second model in the class. If you have taken these two topics, January and Feb batch, then you are welcome to come in the March batch also, where I'll be doing the third model. Okay, because I don't cover the same company's model in every batch. In every batch, I change the model. And if almost in every 2-3 months, I add one more company. And these recorded videos are given to the old students also. For example, in the month of February, for example, I will be adding another model. I will be recording that in class and I will be giving that particular recorded video to all my students who have taken the sessions from IvinShoot, right? Let's proceed. Then we have to talk about valuation techniques. In three statement model, you are only forecasting the financial statements. You are forecasting income statement, balance sheet, cash flow statement, ratios, but you don't know at what price we can acquire the shares of the company. For that, you need to do the valuations. Okay. So what is valuation? Valuation is the process to determine the current worth of the company. Okay. For that, we have multiple techniques like this. LBO is a different situation. I'll talk about it. So discounted cash flow is one technique. Trading comps and transaction comps. These are two techniques, but they are actually relative valuation technique. You can also call them peer analysis, comps valuation. There are multiple names given to it. So let's talk about DCF valuation first. So DCF valuation says, or DCF is a fundamental technique of valuation, which says that the value of company will depend on future expected cash flow. DCF will give you the intrinsic value of the company. And that intrinsic value is actually the present value of those cash flows. Did you get my point? DCF says what will be the price of the company today, that will depend on the future cash flows. So these are your future cash flows. Present value of these cash flows will be the value of the company. So whatever present value is there, that will be the value of the company. It can be the enterprise value or it can be the equity value that we have to discuss within the session. So the DCF will take roughly 7 to 8 hours and it will be divided into two sessions, because 3 to 4 hours of time for theory and 3 to 4 hours for practical application, right? So DCF will give you higher value to higher cash flows and DCF will give you lower value to the lower expected cash flows, keeping other things constant, right? And other things are actually never constant. So this is for an example I'm telling you. For example, you want to buy a rubber factory in Gurgaon. Okay, so you don't just purchase the land, building or machines. You are actually purchasing the entire business environment. So you don't want to value the property. You want to value the business. For that, you have to forecast cash flows which the rubber factory will generate in future. Whatever will be the present value of those cash flows, that will be the value of the rubber factory. Okay, so whichever company's model will be created in class, on that company we are going to apply the DCF valuation. I hope you got my point. In this class, we are also going to use equity research reports, and I'll tell you from where you can download the free equity research report, right? This is just one technique. There are other techniques also, like we have company comparable analysis. What is this? In this technique, we derive the value of company on the basis of multiples of comparable companies. Jo dusri comparable companies hain aur listed hain. To listed comparable companies ke multiples ke base par hum apni target company ki value nikalte hain. Aur hamari target company kaun si hai? Jiska bhi aapne three statement model banaya. To usi ka hum DCF karenge, usi ka hum company comparable analysis karenge. ठीक है, तो इसमें भी हमारे दो सेशंस लगते हैं. तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, हम उसकी पहले थ्योरी लेंगे जिसमें बहुत सारा डिस्कशन आता है कि मल्टीपल्स कौन कौन से होते हैं. फॉर एग्जांपल इक्विटी मल्टीपल, एंटरप्राइज वैल्यू मल्टीपल, हिस्टोरिकल मल्टीपल, फॉरवर्ड मल्टीपल, एलटीएम मल्टीपल, एनटीएम मल्टीपल,
और बहुत सारे इश्यूज आते हैं। डायल्यूटेड शेयर्स कैसे निकालोगे, ठीक है, ट्रेजरी स्टॉक मेथड क्या होता है, इफ कन्वर्टेड मेथड क्या होता है, बहुत सारी चीजें। सो वी आर टॉकिंग अबाउट दैट वी विल फर्स्ट टेक द थ्योरी एंड देन वी विल क्रिएट अ मॉडल टेम्पलेट, ओके, एंड आफ्टर दैट वी विल टेक द कंपेरेबल कंपनीज डेटा एंड अपडेट द डेटा इन टू द मॉडल, ओके। सो वी विल बी टेकिंग कपल ऑफ कंपनीज एंड वी विल टेक दम एज एन एग्जाम्पल एंड अपडेट द डेटा, ओके। दिस इज वट वी कॉल्ड फाइनेंशियल स्प्रेडिंग और मॉडल अपडेशन, राइट। सो यू आर प्रिपेयरिंग फॉर एग्जाम्पल द मॉडल ऑफ एप्पल, एप्पल कंपनीज मॉडल वी हैव क्रिएटेड इन क्लास, वी विल बी डूइंग द डीसीए वैल्यूएशन ऑफ एप्पल एंड देन वी विल डू द रिलेटिव वैल्यूएशन ऑल्सो ऑफ एप्पल कंपनी। फॉर दैट वी विल फर्स्ट अंडरस्टैंड द थ्योरी ऑफ कंपनी कंपेरेबल एनालिसिस, वी विल क्रिएट अ मॉडल टेम्पलेट, वी विल क्रिएट वन मॉडल टेम्पलेट इन क्लास, बट आई विल शो यू फ्यू मोर अदर मॉडल टेम्पलेट्स विच आर एक्चुअली यूज इन डिफरेंट कंपनीज, ओके, एंड देन वी विल यूज वन टेम्पलेट विच वी हैव क्रिएटेड इन क्लास एंड अपडेट द डेटा इन टू द मॉडल टेम्पलेट, राइट। वंस योर कंपनी कंपेरेबल एनालिसिस इज डन, देन वी विल डू द कंपनी ट्रांजेक्शन एनालिसिस। इन दिस टेक्निक वट वी डू, वी डिराइव द वैल्यू ऑफ टारगेट कंपनी ऑन द बेसिस ऑफ मल्टीपल्स ऑफ कंपनीज विच हैव बीन एक्वायर्ड रिसेंटली, ठीक है। मैं आपको ये दोनों चीजें दोबारा समझाता हूं। हमें क्या करना है, मान लीजिए एप्पल कंपनी का वैल्यूएशन करना है, तो मेरे पास एक टेक्निक है कंपनी कंपेरेबल एनालिसिस, एक है कंपनी ट्रांजेक्शन एनालिसिस। तो कंपनी कंपेरेबल एनालिसिस हम क्या करते हैं, हम वो कंपनियां लेते हैं जो लिस्टेड हैं, इनके आज के जो मल्टीपल्स हैं, करंट मल्टीपल्स, उसके बेस पर हम वैल्यू निकालते हैं। लेकिन कंपनी ट्रांजेक्शन में क्या करते हैं, हम वो कंपनियां लेते हैं जो एक्वायर्ड है। तो कितने मल्टीपल पर वो कंपनियां एक्वायर हुई, कितना ऑफर प्राइस था, ठीक है, कितना प्रीमियम दिया गया ऑन एन एवरेज, उसके बेस पर हम अपनी कंपनी एप्पल की वैल्यूएशन करते हैं, ठीक है। तो कंपनी कंपेरेबल एनालिसिस विच इज ऑल्सो कॉल्ड ट्रेडिंग कॉम्स, इसमें हम वो कंपनियां लेते हैं जो एक्वायर नहीं हुई है, जो करंटली लिस्टेड है, उनके आज के मल्टीपल्स, उनमें इक्विटी मल्टीपल्स या एंटरप्राइज वैल्यू मल्टीपल हम लेंगे, ठीक है, एलटीएम लेंगे या एनटीएम लेंगे। एलटीएम क्या होता है, लास्ट 12 मंथ, एनटीएम क्या होता है, नेक्स्ट 12 मंथ, दोनों का ही होता है। अभी थोड़ा ब्रीफ कर रहा हूं मैं, डिटेल जब हम करेंगे तो 3 से 4 घंटे में थ्योरी में लगते हैं और फिर हमें उसका मॉडल बना करके डेटा अपडेट करने में 4 से 5 घंटे लगते हैं, ठीक है। कंपनी ट्रांजेक्शन एनालिसिस क्या होता है, इसमें हम वो कंपनियां लेते हैं जो एक्वायर हो चुकी हैं रिसेंटली, लेकिन ये दोनों कंपनियां कंपेरेबल होनी चाहिए। लिस्टेड कंपनियां लोगे वो भी कंपेरेबल, और एक्वायर्ड कंपनियां लोगे वो भी कंपेरेबल, ठीक है, चलते आगे। इसके बाद आता है आपका लेवरेज बायआउट, थोड़ा टाइम दो, मैं इसके बारे में बात करता हूं। नेक्स्ट है हमारा मर्जर एक्विजिशन एनालिसिस। तो आपने थ्री स्टेटमेंट मॉडल में क्या किया, यू फोरकास्टेड इनकम बैलेंस कैश फ्लो, आपके पास क्या है, फ्यूचर के प्रॉफिट, फ्यूचर कैश फ्लो, फ्यूचर के रेशियो, सब है। आपके पास प्राइस नहीं है कि किस प्राइस पर इस कंपनी के शेयर्स में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए या किस प्राइस पर इस कंपनी को एक्वायर करना चाहिए, ठीक है। प्राइस निकालने के लिए आपको वैल्यूएशन करनी पड़ेगी। वैल्यूएशन के लिए आपको 3 टेक्निक्स कर यूज करनी है, डीसीएफ, ट्रेडिंग कॉम्स, ट्रांजेक्शन कॉम। तो डीसीएफ ट्रेडिंग ट्रांजेक्शन से आपको प्राइस मिल गया, उस प्राइस से हम आगे के एनालिसिस करेंगे जिसे हम कहते हैं मर्जर एक्विजिशन एनालिसिस। इसमें हम क्या करते हैं, इसमें हम देखेंगे कि अगर इस कंपनी पे एक्चुअली हम टारगेट कंपनी को एक्वायर कर लें तो पोस्ट मर्जर इसका क्या इंपैक्ट आएगा, ठीक है। उसके लिए कई टेक्निक्स होती हैं, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट होता है एक टॉपिक जिसे हम कहते हैं एक्रीशन एंड डाइल्यूशन एनालिसिस। इसमें हम देखते हैं कि पोस्ट मर्जर अर्निंग पर शेयर क्या बराबर है प्री मर्जर अर्निंग पर शेयर के। अगर ऐसा है तो ये सेम सिचुएशन हो गई, और अगर पोस्ट मर्जर मतलब नो प्रॉफिटेबल नो लॉस वाली सिचुएशन है, अगर पोस्ट मर्जर ईपीएस प्री मर्जर ईपीएस से ज्यादा है तो इसे हम कहते हैं एक्रेटिव डील, और पोस्ट मर्जर अर्निंग पर शेयर कम है प्री मर्जर अर्निंग पर शेयर से तो इसे हम कहते हैं डाइल्यूटिव डील, ठीक है। अब यहां पर बहुत सारा डिस्कशन आएगा, बहुत सारे टॉपिक्स आएंगे, और ये टॉपिक मेरे स्टूडेंट को सबसे ज्यादा पसंद आता है क्योंकि बहुत सारा फाइनेंस यहाँ पे इन्वॉल्व होता है, ठीक है, और इसको भी करने में हमारे को रफली 4 आवर्स लगते हैं।
ठीक है, आगे बढ़ते हैं। कंपनी प्रोफाइल पेज बुक, देखो आपने क्या किया, फाइनेंशियल मॉडल बना लिया, वैल्यूएशन कर ली, एमएनए एनालिसिस भी कर लिया, बट अब आप कंपनी जिसको एक्वायर करने का प्लान कर रहे हो, जिसको जिसके साथ आपको मर्जर करना है, वो उसको ये सारी चीजें प्रेजेंट करनी है, या जो इन्वेस्टमेंट बैंकर है वो ये सब चीजें अपने क्लाइंट को प्रेजेंट करेगा। तो प्रेजेंट एक्सेल मॉडल करने की बजाय वो पिच बुक प्रेजेंट करेगा, इसीलिए इसको पिच बुक भी कहा गया है। ठीक है, अ पिच बुक इज अ स्पेसिफिक टाइप ऑफ प्रेजेंटेशन और डॉक्यूमेंट यूज्ड इन फाइनेंस इन्वेस्टमेंट बैंकिंग। इट इज टिपिकली क्रिएटेड बाय इन्वेस्टमेंट बैंकर्स एंड फाइनेंशियल प्रोफेशनल्स टू पिच देयर सर्विसेज टू प्रेजेंट इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी टू पोटेंशियल इन्वेस्टर क्लाइंट्स और एक्वायर। ये तो एक डेफिनेशन है जो मैंने आपके लिए लिखी हुई है। तो बेसिकली बात यह है कि एमएनए डिपार्टमेंट में इसका बहुत हैवी यूज करते हैं हम इन्वेस्टमेंट बैंकिंग प्रोफाइल के अंदर। सेम फिर होता है कंपनी प्रोफाइल। कंपनी प्रोफाइल एक्चुअली हमारे पिच बुक का ही एक पार्ट है। पिच बुक एक बड़ा रूप है और कंपनी प्रोफाइल सिर्फ कंपनी स्पेसिफिक इन्फॉर्मेशन देता है। कैसी इन्फॉर्मेशन, कि उसकी कंपनी की हिस्ट्री क्या है, उसका मिशन, प्रोडक्ट एंड सर्विसेज, फाइनेंशियल स्टेटस, लीडरशिप टीम, अदर रेलिवेंट इन्फॉर्मेशन। फॉर एग्जाम्पल उसकी कोर वैल्यूज क्या है, अचीवमेंट्स क्या है, प्रोडक्ट और सर्विसेज क्या है, मार्केट क्या है, कस्टमर क्या है, और बहुत तरह की इन्फॉर्मेशन है जो कि हम कंपनी प्रोफाइल के अंदर लिखते हैं। तो ये भी एक एग्जाम्पल, और स्पेसिफिकली प्रोफाइल्स अवेलेबल है जिसमें आपको सिर्फ और सिर्फ कंपनी प्रोफाइल ही बनानी होती है, या फिर आपको सिर्फ और सिर्फ पिच बुक, या ये दोनों। ठीक है, तो हम इन दोनों के भी एक एक एग्जाम्पल लेंगे और हम इनको क्लास में बना के दिखाएंगे। ठीक है, नेक्स्ट आपका प्रोजेक्ट फाइनेंस मॉडल्स। तो यहां पर भी हमारे पास तीन मॉडल्स हैं। एक है सोलर पावर प्लांट मॉडल, रियल एस्टेट मॉडल जिसमें हम एक कमर्शियल प्रॉपर्टी कंस्ट्रक्ट करते हैं, ऑफिसेज बनाते हैं बेसिकली, और एक होटल कंस्ट्रक्शन का मॉडल है। ठीक है, बहुत ही सुपर एडवांस मॉडल है तीनों के तीनों। जैसे मैं एग्जाम्पल के लिए आपसे इसमें बात करता हूँ, सोलर का जो मॉडल है इसमें 2 साल का हमारा, 2 ईयर्स का हमारा क्या है, कंस्ट्रक्शन पीरियड है, और उसके बाद 25 ईयर्स का हमारा बिजनेस फेज है। ठीक है, पोस्ट कंस्ट्रक्शन जैसे आप कह सकते हो। ये जो 2 ईयर्स का है ये आपके 24 मंथ्स के अंदर डिवाइडेड है, क्योंकि हमारा जो पूरा मॉडल है 24 मंथ के अंदर कैलकुलेशन करेगा। ठीक है, कितनी हमारी कॉस्टिंग आएगी, कितने का हमारी इक्विटी लगेगी, और हर महीने कितनी कितनी इक्विटी लगेगी, लैंड एक्विजिशन में कितना पैसा लगेगा, लैंड की डेवलपमेंट में कितना लगेगा, फिर जो ईपीसी कंपनी जाएंगी उनके जो इंस्ट्रूमेंट लगेंगे वो कितने फेज में कितना कितना कॉस्ट लगेगा उसके लिए, प्लस फिर जब इक्विटी सारी यूज हो जाएगी तब हमें लोन लेके आना पड़ेगा, तो लोन कितना आएगा, कितने कितने टाइम में कितना कितना लोन लगेगा, उस पर कितना कितना ब्याज लगेगा, ये सारी कैलकुलेशन आपको कब करनी है, ये 0 ईयर पे खड़े होकर करनी है। बिफोर यू स्टार्ट एक्चुअली 2 ईयर्स ऑफ बिजनेस, आपको 0 ईयर पे सब देखना कि अगले 2 साल में किस किस महीने में कितना कितना कॉस्टिंग आएगी। 2 साल बाद आपका पावर प्लांट बन के तैयार हो जाएगा, उसके बाद अगले 25 साल तक आप जो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करोगे, ठीक है, सोलर के थ्रू, सोलर पावर प्लांट के थ्रू, वो आपको गवर्नमेंट को सेल करना है 3.5 रुपीज पर यूनिट के हिसाब से। ठीक है, ये हमारी केस स्टडी के अंदर है। तो जब हम गवर्नमेंट ग्रिड को ये सब सेल करेंगे, फिर 25 साल में कुछ कॉस्टिंग भी आएगी, कुछ एक्सपेंसेस आएंगे, ओवरऑल फिर एक कैश फ्लो आएगा, फिर हम उस पर एनपीवी आईआरआर निकालेंगे। हमने जब क्लासेस में पढ़ा था अपने एमबीए में या सीएफए में, वहां पर एनपीवी आईआरआर के लिए कैश फ्लोज दे दिए जाते थे। ठीक है, यहां पर हमें वो कैश फ्लोज कैलकुलेट करने हैं। एनपीवी आईआरआर कैलकुलेट करने में 2 मिनट का काम लगेगा, बाकी इस पूरे मॉडल को बनाने में 8 घंटे लग जाएंगे, 8 से 10 घंटे। और हमें अपने पूरे अकेडमिक करिकुलम में सिर्फ एनपीवी आरआर बताया गया कि कैसे कैसे निकालते हैं, कैश फ्लोज मान लो इतने हैं, उससे काम नहीं चलता है। ठीक है, तो 8 घंटे के मॉडल के बाद 2 मिनट का टाइम एनपीवी आरआर पर भी लगाएंगे। समझ में आ गई बात? तो इसी तरीके से रियल एस्टेट मॉडल है जिसमें हम एक मॉल बनाएंगे, उसमें प्री कंस्ट्रक्शन, कंस्ट्रक्शन, पोस्ट कंस्ट्रक्शन फेजेज होंगे, और बहुत टाइम लगेगा उसको मॉडल बनाने, लगभग 10 घंटे लग जाते हैं हमारे को उस मॉडल बनाने में। फिर आता है कंस्ट्रक्शन का मॉडल, होटल कंस्ट्रक्शन, ये भी 2 फेज में डिवाइडेड है। पहले पार्ट में हम होटल को बनाते हैं, कंस्ट्रक्ट करते हैं, ये सारा काम एक्सेल पे होगा। उसके बाद होटल बन जाएगा तब हमारे पास रूम्स अवेलेबल होंगे, फिर हमारे रूम्स ऑक्यूपाई होंगे, उनसे हम टैरिफ रेट चार्ज करेंगे, और 5 साल का हमारा बिजनेस होगा। फिर हम देखेंगे कि अगर ये होटल हम बनाए, एक्चुअली बनाए, तो हमारी एनपीवी और आईआरआर कितनी होगी। अब मैं एक फाइनल बता देता हूँ, आपके बैच में कोई एक मॉडल होगा, या तो सोलर मॉडल होगा, या फिर ये रियल एस्टेट का होगा, या होटल कंस्ट्रक्शन का होगा, कोई एक मॉडल क्लास में होगा, बाकी के मॉडल्स की आपको रिकॉर्डेड वीडियोस दी जाएंगी। सेम वैसे ही अगर जनवरी बैच में मैंने सोलर कराया है तो फरवरी में हम रियल एस्टेट करेंगे, और मार्च में हम होटल करेंगे। जनवरी बैच वाले फेब बैच में आ सकते हैं,
फेब वाले मार्च बैच में आ सकते हैं और जैन फेब वाले दोनों मिलकर के मार्च में भी आ सकते हैं, इससे हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब कभी भी कोई भी टॉपिक किसी भी बैच में आकर के रिवाइज कर सकते हो और रिकॉर्डेड वीडियोज आपको डे टू पर ही दे दी जाती है, ठीक है। इसके बाद एक और टॉपिक आता है जिसको हम कहते हैं रोड प्रोजेक्ट। रोड प्रोजेक्ट अब हमने क्लास में पढ़ाना कर दिया है बंद, क्यों? क्योंकि रोड प्रोजेक्ट बहुत बड़ा मॉडल है, इसमें 5 से 6 दिन लग जाते हैं हमारे को, रफली 20 आवर्स ये रोड प्रोजेक्ट बनाने में लगते हैं, तो इसकी मैं आपको सिर्फ रिकॉर्डेड वीडियो दूंगा। क्लियर है मेरी बात? और ये इतना ज्यादा डिफिकल्ट मॉडल है कि इसको क्लास में समझने में और समझाने में दोनों में तकलीफ होती है, ठीक है। तो अभी हमने इसको कई बार क्लास में पढ़ाया है, बच्चों को इसको ग्रास्प करने में फिर भी बात बन जाती है, समझने में फिर भी बात बन जाती है, बट जब इंटरव्यू होता है तो वहां पर इसको एक्सप्लेन करना, क्योंकि इतना बड़ा मॉडल है, इतने सारे स्टेप्स हैं, उसको एक्सप्लेन आप नहीं कर पाते हो, तो हम इसको रिकॉर्डेड वीडियो आपको दे देंगे। आप अगर चाहो तो इसको रिकॉर्डेड वीडियो के थ्रू कर सकते हो, ठीक है, वो भी आप कर सकते हो। बाकी ये तीन में से कोई भी एक मॉडल आपको डेफिनेटली करना है, जो मैं पहले बात कर रहा था, ये कंपनी मॉडल्स, तीन मॉडल मिनिमम आपको करने हैं, तीनों वैल्यूएशन टेक्निक करनी है, मर्ज रिक्वेशन करना है, कंपनी प्रोफाइल पिच बुक करना है, इन तीनों में से कोई एक प्रोजेक्ट करना है। बाकी कुछ बच्चे हैं जो तीनों कर लेते हैं। इसके बाद हम बात करेंगे आपकी एलबीओ के बारे में, लेवरेज बायआउट। क्या होता है लेवरेज बायआउट? जब आप किसी कंपनी को परचेज करते हो बाय टेकिंग हाई अमाउंट ऑफ डेट, लेट से आप 100 मिलियन की कोई कंपनी परचेज कर रहे हो और 70 to 75% आप पेमेंट करते हो लोन लेके, तो आपकी जेब से कितना लगा? 25 to 30% ओनली। तो इस तरह की ट्रांजैक्शन में हमें डीसीएफ या कंपनी कंपेरेबल या कंपनी ट्रांजैक्शन की बजाय हमें लेवरेज बाय आउट करना पड़ता है, वो एनालिसिस करनी पड़ेगी कि अगर ये कंपनी हम परचेज कर लें तो कितना हम कैश फ्लो जनरेट करेंगे और ये जो लोन हमने लिया है कितने टाइम में हम इसको पे करेंगे, और 5 साल 6 साल के बाद अगर इस कंपनी को बेच दें तो फिर हमारे पास कितनी एनपीवी या आईआरआर होगी, मेनली इसमें हम आईआरआर निकालते हैं। इज दैट क्लियर? तो ये जो एलबीओ मॉडल है इसमें भी हमारे को लगभग 8 घंटे लगते हैं। तो ये हमने आपको पूरा कोर्स कंटेंट बताया, ये पूरा कोर्स कंटेंट आपको 3 महीने के अंदर कंप्लीट करना है और बहुत प्रैक्टिकल ट्रेनिंग प्रोग्राम है, ठीक है, कोई थ्योरी नहीं है। मेरा मतलब थ्योरी से ये है कि हम रैंडम डेटा नहीं लेते हैं कंपनियों का, हम एक्चुअल कंपनी की एनुअल रिपोर्ट से डेटा लेकर के उसका एक रियल मॉडल बनाते हैं। आई थिंक मैंने अपनी पूरी बात इसके अंदर कही। अगर आप रिकॉर्डेड वीडियो लेते हो तो रिकॉर्डेड वीडियोज में थोड़ा सा डिफरेंस होता है। पहली बात तो जो हम लाइव क्लास में पढ़ा रहे हैं, लाइव क्लास में रिकॉर्डेड जो हमारा कोर्स है वो आपको फ्री दिया जाता है, ठीक है। और इसके अलावा कुछ और टॉपिक्स हैं जैसे कि पावर बीआई है, तो पावर बीआई में 2 या 3 बैच को एक साथ बिठा करके करा देता हूं। इसी तरीके से आपको वीबीए प्रोग्रामिंग है, वीबीए प्रोग्रामिंग की वीडियोज आपको रिकॉर्डेड वीडियो जो मिल जाती है वो आपको अपने आप करनी है। पिछले 5-6 महीने से ये टॉपिक हमने ड्रॉप कर दिया वीबीए प्रोग्रामिंग का, बट फिर भी 4-5 बैच को मिला करके मैं, अगर कुछ लोग इंटरेस्टेड हैं तो उनको मिला करके रात को किसी भी दिन हम 3-4 घंटे की क्लास ले लेते हैं। आपको मेरी बात समझ में आ गई होगी। तो ये हमारा पूरा कोर्स कंटेंट है, मैंने आपको बता दिया। इसके अलावा अगर आप कोई चीज़ जानना चाहते हैं तो आप हमारे गिवन नंबर्स पे कॉल करिए, ठीक है, वेबसाइट विजिट करके आप हमारा कोर्स कंटेंट के बारे में कुछ और जानना चाहें तो आप जान सकते हैं। ये वीडियो का पर्पज ये था कि कुछ लोग हमें फ़ोन करते हैं, डेली इंक्वायरी आती हैं और वो कोर्स कंटेंट जानना चाहते हैं, तो हर बच्चे को सेम कोर्स कंटेंट हमें बताना पड़ता है, ठीक है। प्लस जब हमारा पहली क्लास होती है फाइनेंशियल मॉडलिंग की, उसमें भी मुझे 1 घंटा ये सारे टॉपिक दोबारा एक्सप्लेन करने में लग जाते हैं। आई जस्ट वॉन्ट टू सेव दैट 1 आवर, ठीक है। तो अगर आप ये वीडियो देख करके आते हैं तो आप पहले से ही क्लियर है कि क्या क्या टॉपिक्स हैं जो हम क्लास में कवर करने वाले हैं। इज दैट क्लियर? तो इसके अलावा कुछ आपको जानना है तो आप हमारे इंस्टीट्यूट में कॉल करिए और किसी भी तरह की इंफॉर्मेशन के लिए जानकारी गेन करिए। एक लास्ट डिस्कशन हमारा बच गया, वो है हमारा प्लेसमेंट के सेशन। प्लेसमेंट के सेशंस में हम क्या करते हैं, सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है कि अगर आप फॉर एग्जांपल यू हैव लर्नड एवरीथिंग दैट वी आर टीचिंग इन दिस कोर्स बट यू डोंट नो हाउ टू पुट इट इन योर रिज्यूमे, यू डोंट नो हाउ टू हैंडल द क्वेश्चंस ऑन ईच टॉपिक्स, यू डोंट नो हाउ यू हैव टू अपडेट योर लिंक्डइन प्रोफाइल टू गेट इंटरव्यू अपॉर्चुनिटीज,
देन वट एवर यू हैव लर्नड हैज़ नो वैल्यू फॉर यू। तो जो आपने सीख लिया, इसकी मार्केटिंग करने के भी सॉलिड टेक्निक्स होती हैं, वो आपको फॉलो करनी है, तो वो हम आपको प्लेसमेंट के सेशन में बताएंगे। रिज्यूमे कैसे बनाना है, एक फ्रेशर के हिसाब से, एक इनएक्सपीरियंस कैंडिडेट के हिसाब से, या एक रेलेवेंट एक्सपीरियंस वाले कैंडिडेट के हिसाब से। तो वो रिज्यूमे के थोड़े थोड़े फॉर्मेट हैं, डिफरेंसेस हैं, वो हम आपको पहले से वो आपको सिखाएंगे। कौन कौन सी प्रोफाइल्स अवेलेबल है फाइनेंशियल मॉडलिंग के डोमेन में, कौन कौन सी कंपनीज अवेलेबल हैं, कैसे आपको कवर लेटर लिखना है, और इस तरह की बहुत सारी चीज़ें हम आपको आपके प्लेसमेंट सेशन में सिखाएंगे। सो दैट्स इट फॉर दिस वीडियो। थैंक्स फॉर वॉचिंग। If you have any query, then please connect on the numbers given below and we will be happy to assist you. Thank you.